सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल राहुल को और क्लिक कीजिए बेल आइकन को हमारे लेटेस्ट अपलोड वीडियो सबसे पहले पाने के लिए। हाय गाइस, स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। आज की वीडियो में हम बताएंगे कि आप वीडियो एडिट कैसे कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा एप्लीकेशन है जिससे आप वीडियो एडिट बहुत ही अच्छा कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको प्ले स्टोर में चल जाना है। प्ले स्टोर में चल जाएँ। प्ले स्टोर में चल जाने के बाद सिंपली से सर्च बार में जाएँ। सर्च बार में जाने के बाद ये एप्लीकेशन डाउनलोड कर ले। देख लें, BIUGO बैगो मैजिक इफेक्ट वीडियो है। इसको बैगो मारिएगा तो तुरंत खुल जाएगा। उसके बाद इसको क्लिक कर दें। इस ऐप्स को डाउनलोड कर लें। देखिए, इस एप्लीकेशन बहुत ही अच्छा एप्लीकेशन है। 10 मिलियन रेटिंग हो गया है, 10 मिलियन पार हो गया है डाउनलोड। तो इसको बैक कर लें। बहुत ही अच्छा एप्लीकेशन है जिससे आप वीडियो एडिट कर सकते हैं। तो देखिए, ये डाउनलोड है, इसमें क्लिक कर दें। तो क्लिक करने के बाद इसको कर लें, इसको रजिस्टर कर लें। देखिए, मैंने रजिस्टर कर लिया है इसको। इससे आप वीडियो एडिट कर सकते हैं, मैजिकल एडिट कर सकते हैं, एमवी एडिट कर सकते हैं, फनी वीडियो एडिट कर सकते हैं, लव मॉर्निंग बर्थडे कोई भी वीडियो एडिट कर सकते हैं। तो उसके देखिए, एक वीडियो हम एडिट करके दिखा रहे हैं आपके सामने कि कैसे आप वीडियो एडिट कर सकते हैं। तो कोई भी एक वीडियो ले लेते हैं। देखिए, ऐसा आप अगर वीडियो एडिट करना चाहते हैं, आप देखिए ऐसा अगर एडिट करना चाहते हैं, ऐसा एडिट करना चाहते हैं तो एडिट हो सकता है। सिंपली से इसको सिंपली से यहाँ मैक पर चल जाए। मैक में जाने के बाद देखिए दिखा रहा है प्लस पे चल जाए। प्लस मतलब फोटो बोल रहा है, फोटो करने के लिए। चूज फ्रॉम गैलरी से कोई एक फ़ोटो चॉइस कर लें। देखिए, ये मैंने चॉइस कर लिया है फ़ोटो। इसको ऊपर में क्लिक कर दें, टिक का। देखिए, सेट हो गया। अब इसमें गाना सेट कर लें। कोई भी सिंग म्यूजिक, जो म्यूजिक इसमें सिलेक्ट का ऑप्शन है। म्यूजिक अगर आपको ये पसंद है, ये गाना पसंद है तो ये भी कर सकते हैं। यूज में जाएंगे, यूज में मार देंगे। देखिए, यहाँ से नेक्स्ट कर देंगे ऊपर से। देखिए, ये हो गया। ऐसे होगा। ये हम मेक में क्लिक करेंगे तो मेक हो जाएगा, बन जाएगा ये मेक हो जाएगा। देखिए, हो रहा है, बन रहा है। बहुत ही अच्छा है, बहुत ही अच्छा एप्लीकेशन है। ये बन जाने के बाद ये जो मेक हो जाता है, ये वीडियो एडिट जब हो जाता है तो डायरेक्टली गैलरी में चल जाता है। गैलरी में देखिए एडिट हो गया, पूरा सक्सेसफुल हो गया। देखिए, इस पर क्लिक करते हैं जी। देखिए, बहुत ही अच्छा एप्लीकेशन है। अब बात कर लेते हैं एक और। कोई भी तरह से आप एडिट कर सकते हैं। सिर्फ अपना फ़ोटो दे दीजिए। फ़ोटो देने के बाद देख लीजिए का तरीका से इंडिया का भी कर सकते हैं। और इसमें एक ख़ास बात ये और है कि इसमें आप अपना वीडियो बनाए हुए वीडियो को आप छोड़ भी सकते हैं फेसबुक पर, बैगो एप्लीकेशन पर। देखिए, यहाँ से क्लिक कर दें। क्लिक करने के बाद शूट कर सकते हैं, वीडियो शूट करके भी छोड़ सकते हैं। शूट कर भी छोड़ सकते हैं, या लोकल वीडियो को छोड़ सकते हैं, गाना डालकर भी छोड़ सकते हैं वीडियो को। देख सकते हैं, बहुत नया है।
इसमें यहाँ पर देख सकते हैं जो जो नया नया वीडियो छोड़े हैं, नया नया वीडियो जो अब बना कर छोड़े वो उनको वीडियो को देख सकते हैं। बहुत फनी फनी वीडियो मिलता है इसमें, ये बहुत फनी फनी वीडियो देख सकते हैं। बहुत ही अच्छा एप्लीकेशन है भाइयों। अगर अच्छा लगा होगा तो लाइक कर दें, दिल से लाइक करें और शेयर कर दें। सब्सक्राइब करना ना भूलें, सब्सक्राइब के बेल आइकन को दबा दें। जय हिंद दोस्तों।